दोस्तों, आपने कभी ना कभी तो सोचा ही होगा कि उंगलियां चटकाने पर आवाज क्यों आती है। असल में हमारे जॉइंट्स में साइनोवियल फ्लूइड मौजूद होता है जो कि कार इंजन के मोटर ऑयल की तरह काम करता है। बेसिकली साइनोवियल फ्लूइड में नाइट्रोजन बबल्स फॉर्म होते हैं और हम जब अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो असल में ये नाइट्रोजन बबल्स बस्ट होते हैं और हमें इसी की आवाज आती है। बता दें, नाइट्रोजन बबल्स को फिर से फॉर्म होने के लिए करीब 15 से 20 मिनट लगते हैं। उसके बाद ही आपको उंगलियां चटकाने से आवाज आएगी। आपने ये तो महसूस किया ही होगा कि उंगलियां चटकाने से आपको रिलीफ मिलता है, लेकिन ये सिर्फ साइकोलॉजिकली होता है, फिजिकली आपको कोई रिलीफ नहीं मिलता।